बाप रे! शेर भूतिया मुकुट को हल्के में लेकर पानी को पी लेता है। तभी भूतनी की शक्ति शेर को बचपन की याद दिला दिया। शेर अब बच्चा हो गया था, लेकिन तभी शेर के हेड पर एक अंडा फुट जाता है और उसी को अपना मां मान बैठता है। लेकिन शेर को नहीं पता था कि वह टाइम ट्रेवल कर रहा है और अपने आड़ा पर आकर देखा तो उठ जा! धन के लोड़े! शेर उठकर पहले की तरह बहुत भौंकता है, लेकिन इससे सुअर इसका बहुत मजाक बनाता है। छोटू शेर सुअर से नजर मिलाकर देखता है। अब देख तू लेकिन छोटी चिड़िया वहीं पर थी। शेर को उठते ही हिरण दिख जाता है आ गई माल आ गया। और पहले की तरह हमला बोलता है। हिरण को इससे घंटा फर्क नहीं पड़ रहा था। खत्म। शेर पटकाते पटकाते एक नहर के पास पहुंच जाता है, जहां पर इसको सारी सच्चाई का पता चल जाता है। ना मुन्ना ना। सुअर छोटे बच्चे को रोते हुए देखकर इसको छोटा भाई मान लेता है। शेर को मुफ्त का लेग पीस मिल चुका था, लेकिन इसको कुछ शक होता है, इसलिए एक कोने कोने छान मारता है, लेकिन इसको फिर भी कुछ नहीं मिलता। लेग पीस को पकड़कर खींच देता है, जिसके चलते शेर एक पिंजड़े में फंस जाता है। पर तभी उसी रास्ते से दो हाथी आ रहे थे। भाई सुन दोनों शेर के हेल्प करने के लिए इनकार कर रहे थे कि तभी दोनों का मुंड बदल जाता है। हाथी सोचा कि ये लेग पीस के लिए रो रहा है, इसलिए इसको धरा देता है, लेकिन इसको संभाल नहीं पता, तो हाथी इसको तोड़कर अलग कर देता है और दोनों पिंजड़े को खींचने लगते हैं, जिस पर शेर अरे एल्विश भाई क्या आगे कोई बोल सकता है क्या? ना। ये सब सुनकर दोनों को अच्छा नहीं लगता है, इसलिए इसको छुड़ाने की वजह बाप रे! काफी दूर फेंक दी और दोनों शेर को सबक सिखाने के लिए एक प्लान बनाते हैं। ये भगवान क्या जुल्म है? शेर को उठाकर चट्टान से नीचे गिरा दिए। शेर बहुत ही उदास हो जाता है कि तभी सेलिब्रिटी की तरह कुछ कौवे शेर का फोटो निकालने लगते हैं। नेक्स्ट पार्ट के लिए यस या नो में बताइए, हम समझ जाएंगे।